ये एक इलेक्ट्रिक ईल है जिसे छूने से आपको 850 किंग वोल्ट का झटका लगेगा, जो कि आपके घर में लगे सॉकेट से 3 गुना ज्यादा है। ये मछली इतनी खतरनाक है कि ये अपने से बड़े शिकार मगरमच्छ को भी बिजली के झटकों से मार सकती है। इलेक्ट्रिक सीज का एक झटका किसी भी इंसान के हार्ट और रेस्पिरेटरी सिस्टम को फेल कर सकता है। इनका झटका इतना तेज होता है कि इनसे 40 वोल्ट का लाइट बल्ब भी जलाया जा सकता है। ये अपनी बिजली की मदद से शिकार को दूर से ही मार गिराती है, जिसकी वजह से दूसरे शिकारी इनके आसपास भी नहीं भटकते। ये मछलियां एक दूसरे से बात करने के लिए और अपने शिकार को खोजने के लिए अपनी बिजली की तरंगों का इस्तेमाल करती है। नॉलेजेबल और साइंस रिलेटेड वीडियोस के लिए फॉलो करें।